तो ऐसे आप लोग उम्मीद करता आप सब ठीक होंगे और आपकी बर्ड्स एकदम हेल्दी रखे होंगे। तो दोस्तों अभी जस्ट मैं भी आया हूँ छत के ऊपर। मिलता है देखिए आप, एक हमारा बजी जो है तो इधर के केस से इधर आ चुका है, उसको जो तो अफ्रीकन मारेंगे। तो दोस्तों वो भी हमको निकालना है। और दोस्तों आपको हमको एक एक्सपेरिमेंट बताना था, अभी हम इस वीडियो में करने वाले हैं। इधर जो हमारे अफ्रीकन है उसका जो एक अंडा निकाल के दोस्तों हम बजीज के नीचे लगाने वाले हैं, मतलब बजीज के नीचे रखने वाले हैं। और देखेंगे दोस्तों वो अंडा जो तो बजीज एक्सेप्ट करता है या फिर उसमें से अंडे में से बच्चा निकलता है या फिर क्या होता है दोस्तों। आपको डेली अपडेट में सब मालूम मतलब पता चल जाएंगे दोस्तों आपको। तो चलिए दोस्तों अभी सबसे पहले हम जाते हैं अफ्रीकन के केज के अंदर। और यहाँ पे हम क्या है देखने को मिलता है हमको, या दोस्तों देख सकते हो हमने सवेरे जो तो बर्ड्स के लिए राइस मतलब बॉयल चावल रखे थे दोस्तों, बर्ड्स ने खा लिया है पूरा। और अभी चलते हुए अफ्रीकन के केज के अंदर और वहाँ से निकालते हुए बजीज को और इधर शिफ्ट करते और एक अंडा भी निकालते दोस्तों साथ में। तो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं केज के अंदर। तो दोस्तों अभी हम फाइनली अभी आ चुके हैं अफ्रीकन की कॉलोनी के अंदर और हमने जो तो बजीज भी पकड़ लिया है। और इसके पैर भी शायद से अफ्रीकन ने काटा भी है। अभी जो तो इसको हम हल्दी लगा देंगे पैर को, इसके शो बज रही है दोस्तों, आप देख सकते हो दोस्तों। और इसके नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम इसको आपको बताएंगे, इनकी जो ब्रीडिंग प्रोग्रेस रिपोर्ट निकल के अपने हमसे हमारे पास, तो भी बताएंगे आपको हमारे अफ्रीकन बर्ड्स कैसे लगे दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बता देना। अभी दोस्तों ये तो हमने ले लिया। इस वाली मटकी से हम लेने वाले दोस्तों एक अंडा, नहीं वो उस वाली मटकी से हम एक अंडा लेने वाले दोस्तों और हमारे सादे बजीज की कॉलोनी के अंदर शिफ्ट करने वाले। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम निकालते हैं वहाँ से एक अंडा। दोस्तों आप देख सकते हो हमने अंडा तो ले लिया है एक, और एक अंडा हमने लिया तो जो तो क्रैक हो चुका है थोड़ा सा, तो भी हम जो तो बर्ड्स के नीचे रख देंगे और उसका भी रिस्पांस देखेंगे। वैसे इतने तो डैमेज हुआ नहीं है दोस्तों वो। तो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं बजीज की कॉलोनी के अंदर और ये अंडा और ये बच्चे जो तो दोस्तों हम रखते हैं, ये पट्टा सॉरी। फाइनली दोस्तों अभी हम आ चुके हैं कॉलोनी के अंदर। अब देख सकते हो हमारे कॉलोनी के अंदर से व्यू कैसे दिख रहा है। और अभी जो है तो हमारे बर्ड थोड़ा फूल कर बैठे हैं। अभी जो है तो हम इनको टेट्रासाइक्लिन दवा देंगे दोस्तों, जिससे उनको लूज मोशन ना लगे दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हो अभी जो तो बारिश का सीज़न है और आप भी अपने बर्ड्स को जो तो ज़्यादातर सॉफ्ट फूड ना ही दिए तो अच्छा है दोस्तों, नहीं देना चाहिए बर्ड्स को सॉफ्ट फूड। और जो अभी हमने कहा है बच्चा वो उधर दोस्तों हमने अभी जो बच्चा रेस्क्यू किया था अफ्रीकन के केस से, ये रखा हुआ है देख सकते हो आप। अभी चलते हैं अभी इस एक को जो है तो हमको कहाँ रखना है वो आपको बताते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम देख लेंगे कौन से हंडी में एग है। इधर हम देखते हैं दोस्तों, तो इधर हमको मिलते हैं तकरीबन 1 2 3 4 5 बच्चे दोस्तों यहाँ पे। और यहाँ तो खाली है, ये भी खाली है, ये भी खाली है शायद से, और ये भी खाली है दोस्तों। अभी देखते हैं दोस्तों हमको जो भी हांडी खाली मिलती है, जो भी मटकी खाली मिलती है तो उसके हम अंदर हम एग रखेंगे। तो चलिए दोस्तों भी रखते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो हमने एग रख दिया। और ये इस वाली मटकी थी दोस्तों, ये यहाँ पर जो मटकी थी ना दोस्तों उसके अंदर हमने एग रखा है। अभी ये एक एग जो है तो क्रैक है दोस्तों, तो हम इसको फेंक देंगे, इसको मटकी के अंदर नहीं लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों अभी इसको जो तो रख देते अपनी जगह। ठीक है दोस्तों हमने लगा दिया है, इसको ज़रा पैक कर देते हैं। फाइनली दोस्तों अभी जो तो हमने एक एग जो तो इसके अंदर रख दिया है, जो दूसरा वाला एग था ये हम जो तो फेंक देंगे। तो चलिए दोस्तों अभी मिलते हैं, हम दाना पानी करेंगे बस, तो उसके बाद आपको मिलते हैं। फाइनली दोस्तों हमने उसके अंदर मटकी के अंदर अंडा रख दिया है। और दोस्तों अभी हम आपको 1 2 दिन के बाद और बताएंगे दोस्तों क्या वो माजी ने अंडा एक्सेप्ट किया है या फिर फोड़ दिया है या फिर उसमें से बच्चा निकलता है दोस्तों। तो ये बहुत लंबा प्रोसेसर होने वाला है, बहुत लंबा बोले तो दोस्तों सिर्फ 20 दिन का प्रोसेस होने वाला है दोस्तों। तो आपको रोज़ की डेली की अपडेट मिलेंगी। तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। अभी चलते अभी बर्ड्स का मैं दाना पानी करता हूँ और आपको सब बताता हूँ। चलिए दोस्तों अभी मैं कैमरा सेट कर देता हूँ और फिर आपको बताता हूँ।
तो फाइनली दोस्तों सभी का दाना पानी करके हो चुका है एकदम रेडी। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बता देना, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों। और उस अंडे का क्या हुआ दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।